आप देख रहे हैं टेलकोपा काम की बात। तो इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना ना भूलिए फ्रेंड। हेलो गाइस, खांसी होना एक आम बात है और किसी भी उम्र वाले व्यक्ति को हो सकती है। खांसी दो तरह की होती है, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। बलगम वाली खांसी में सफ़ेद या पीले रंग का बलगम बनता है। सूखी खांसी से किसी तरह का थूक या बलगम नहीं बनता, मगर ये खांसी नाक या गले के विषाणु जनित संक्रमण के कारण होती है। सूखी खांसी से गले में कुछ अटकने का एहसास होता है। दोनों ही तरह की खांसी से असहजता हो जाती है। खांसी का इलाज दवाइयों से बेहतर अच्छा घरेलू नुस्खों से किया जा सकता है। तो आइए देखते हैं। इलाज नंबर 1, फिटकरी। फिटकरी का चूर्ण एक फिटकरी के टुकड़े को पीस करके किसी लोहे की कढ़ाई में या गर्म तवे पर रखकर थोड़ी देर गर्म करें। जब फिटकरी फूलकर पानी बन जाए तो इसको खुश्क होने तक आंच पर चढ़ा रहने दें। अब तवे से उतारकर इसका चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को नमक की चुटकी बराबर मुंह में रख लें। ऐसा करने से खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 2 है काली मिर्च। काली मिर्च का पाउडर और मिश्री बराबर मात्रा में लें और पीस लें। इसमें एक भाग देसी घी मिलाकर मिश्रित करें। अब इस मिश्रण से गोले बना लें। एक एक गोली दिन में 4 बार चूसने से हर प्रकार की खांसी दूर हो जाती है। नंबर 3 है मुलट्ठी और आंवला। सूखे आंवले और मुलट्ठी को पीसकर बारीक चूर्ण बना लें। दिन में 2 बार 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को लें। 2 सप्ताह तक इस नुस्खे को अपनाने से खांसी में आराम आता है। छाती में जमा हुआ कफ बलगम साफ हो जाएंगे और खांसी भी ठीक हो जाएगी। नंबर 4 है शहद। शहद का सेवन करने से खांसी से आराम तो मिलेगा ही, साथ ही खांसी के कारण छाती के दर्द से भी राहत मिल जाएगी। शुद्ध शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो कफ से राहत दिलाते हैं। खांसी को नियंत्रित करने के लिए दिन में 1 चम्मच शहद को 1 से 3 बार जरूर लेना चाहिए। नंबर 5 है गिलोय व तुलसी। गिलोय व तुलसी का जूस वात, पित्त और कफ तीनों दोषों को शरीर में संतुलित करने के लिए जाना जाता है। साथ ही ये हमारे शरीर में इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाता है। 2 चम्मच लेने से शरीर से खांसी चली जाती है। ऐसा लगातार 15 दिन तक करना चाहिए। नंबर 6 पे आता है हल्दी और अजवाइन। 1 चम्मच हल्दी को अजवाइन के साथ मिलाकर उबालकर 1 गिलास पानी में डालें। इस मिश्रण को तब तक उबालते रहें जब तक पानी आधा न रह जाए। फिर इसमें थोड़ा सा शहद मिला लीजिए। इस मिश्रण का दिन में 3 बार सेवन कीजिए। अब बात करते हैं मेरी खुद की आजमाई हुई नुस्खा पान की जड़ का। तो ये इलाज सबसे असरदार है। पंसारी से 5 रुपए की पान की जड़ लेकर के थोड़ी देर मुंह में चूस लें। कैसी भी खांसी हो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इस नुस्खे को एक बार फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करें। मैं गारंटी से कहता हूँ फ्रेंड, आपकी खांसी कुछ ही टाइम में ठीक हो जाएगी। दिखा देता हूँ आपको पान की जड़। ये है वो पान की जड़। बस आपने इसको मुंह में लेना है थोड़ी देर। तो ये थी छोटी सी जानकारी आप सबके लिए फ्रेंड्स। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। ओके, टेक केयर।